सो हेलो भाई, कैसे हो? वेलकम टू माय न्यू वीडियो। और आज है कल और आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं अपना इंडियन विलेज सिमुलेटर द गेम। सो गाइस, अभी हम अपनी XUV700 को लेके गेड़ी मार रहे हैं। और अभी गाइस हम चढ़ जा ओ गाइस, हाँ सो गाइस अभी गाइस अरे यार, चढ़ जा गाइस, इसके बस की काम नहीं है। सो गाइस हम लेंगे थार अपनी, कार अपनी। व्हील्स पे जाके आपको पता है हमारे भी कौन से फेवरेट है। और अरे यार, तो पहले चला जाएगा नील पे। सो गाइस अभी हम कलर करेंगे ब्लैक अपनी कार का और मारेंगे शहर में गेड़िया। ड्राइव पे दबा के यार, ये क्या। सो गाइस अभी हम आ गए अपने गेम। आवाज तेज कर लो। लिसन एट द वॉल्यूम ओवर अ लॉन्ग पीरियड में। ओके सो भाई, अभी आप सभी ने देखा कि हमारी गाड़ी गई है ठुक। अरे बैक हो जा। सो गाइस अभी ये चल रही है हमारी गाड़ी। ओ भाई, और अभी हम गाइस, और अपनी थार है 1 नंबर की कार।